जब आप पोल्ट्री फार्म बनवाने का शुरुआत करते हो दोस्तों, तो आप लोगों को एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि जो ये बीच में ना आप लोग बहुत सारे पाइप खड़ा कर देते हैं, उससे कहीं बेहतर होता है इस तरह का कैंची वाला शेड। कैंची वाला इसलिए अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि कैंची वाले में ना काफ़ी ज़्यादा अंदर स्पेस मिलता है और आप लोगों को कोई भी काम करने में भी काफ़ी मदद मिलती है। जैसे कि आपको सीलिंग बनाना हुआ या आपको बीच में पार्टीशन लगाना है, तो उसके लिए आसान रहता है, खुला रहता है और